हेलो एवरीवन। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉफलेट सिरप के बारे में, जो कि मार्केट में खांसी, जुकाम और बलगम वाली खांसी के लिए काफ़ी यूज़फुल और काफ़ी बिकने वाली मेडिसिन है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कॉफलेट सिरप के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है और आप इस दवाई को किस-किस पर्पज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या डोज़ है, क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं कॉफलेट सिरप, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाता है। इसकी प्राइस की बात करें तो यह 65 से 70 रुपए की प्राइस में आपको मिल जाती है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है, कम-ज़्यादा होता रहता है। यह हिमालय कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। इसके साथ ही साथ अगर अब हम बात करें इसमें क्या कॉम्बिनेशन है, जो कि हिमालय या कॉफलेट को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट और खाँसी की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे कि द्राक्षा, विष्णुप्रिया, जूफा, गुडुचि, वसाका, यष्टिमधु, गोजिया, नीलापुष्प, त्रिफला, त्रिकाटु, बिडांगा, तुलसी जैसे और भी काफ़ी सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट से मिलकर बना हुआ यह दवाई है। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें कौन-कौन सी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, इसके लेने से क्या-क्या फ़ायदे हैं, तो जैसे कि सूखी खाँसी की प्रॉब्लम में इसे सबसे ज़्यादा और बलगम वाली खाँसी के लिए इन दोनों ही पर्पज़ में इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है और काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट भी है इसका। इसके साथ ही साथ थ्रोट इन्फेक्शन, गले में खराश होना, गले में दर्द होना, इस पर्पज़ में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस की खाँसी, काली खाँसी जो लगातार खाँसी आते रहना या लंबे समय तक या पुरानी से पुरानी खाँसी हो जाती है, उस पर्पज़ में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। सूखी खाँसी, वेट कफ, इन सभी पर्पज़ों में आप इसे बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसके साथ ही साथ जो टीबी के पेशेंट होते हैं, उनको बलगम वाली खाँसी होती है, उस पर्पज़ में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो यही था इसके फ़ायदे के बारे में। अगर हम बात करें इसे किस तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए, अगर आप बेबी हैं या बच्चे को देना चाहते हैं 12 साल से कम, तो आप इसे 5 एमएल की डोज़ में दे सकते हैं दिन में 2 बार। अगर आप एडल्ट हैं तो आज से आप 5 से 10 एमएल की डोज़ में दिन में 2 बार ले सकते हैं खाना खाने के बाद। अगर आप 1 से 2 साल के बच्चे को देना चाहते हैं तो इसमें ड्रॉप्स फ़ॉर्म में आप इसे ले सकते हैं, सिरप फ़ॉर्म में ना लें और लें तो उसे तो यही था इसके डोज़ के बारे में। अगर हम बात करें इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, तो इसके बहुत रेयर चांस देखने को मिलता है साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। नहीं तो ये काफ़ी सूटेबल होता है और ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है, बहुत ही रेयर चांस होता है जो कि साइड इफ़ेक्ट होंगे। अगर आपको बाय चांस अगर नहीं सूट करता है तो आपको गैस हो सकती है, एसिडिटी हो सकता है, सर में दर्द हो सकती है, इस तरह की प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो यही है कॉफलेट के बारे में जानकारी। अगर आपको ये वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।